नमस्ते, मेरा नाम अनिल है। अब मैं आपको कहूं कि मैं एक प्लम्बर हूं, तो आपके लिए तुरंत मैं गंदे कपड़े पहने नल, पाइप, टॉयलेट ठीक करने वाला एक मजदूर बन जाऊंगा। लेकिन आज मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। एक अच्छा प्लम्बर किसी इंजीनियर से कम नहीं होता। साहब लोग और समाज चाहे मुझे एक मामूली मजदूर समझे, चाहे किताब के लिखे फॉर्मूले ना मालूम हो, पर पानी का प्रेशर, ड्रेनेज सिस्टम, पाइप की बनावट से लेके उसके वजन तक का सब जानता हूं मैं। जल्दी करो इसको, 1 घंटा लगा दिया। करना क्या चाहते हो तुम? पूरा दिन यहीं रहोगे क्या? मजदूर नहीं हूं, मुझ में एक हुनर है। मैं सिर्फ टपकते हुए नल को सुधारना नहीं जानता, प्लम्बिंग के बारे में सब कुछ जानता हूं, सब बता सकता हूं। फिर मेरी इज्जत क्यों नहीं? ऑफिसों, घरों, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के बाथरूम सुधार के जो कमाता था उससे घर चलाता था। लेकिन मजे की बात तो यह है कि मेरे खुद के घर में बाथरूम नहीं था, क्योंकि रोज काम ढूंढना ही नहीं, उस काम की सही कीमत मिल पाना भी किसी जंग से कम नहीं था। अरे कोई 400-400 नहीं है, ये पकड़ 200 रुपए, 100 रुपए ज्यादा दे रहा हूँ, जा ऐश कर। एक दिन बड़ी सी बिल्डिंग में अपने ही जैसे कुछ प्लम्बर्स के साथ काम करके जा रहा था, तो देखा एक प्लम्बर आईपीएससी की टी शर्ट पहने वहां के साहब को कुछ समझा रहा था, और वो साहब भी उसकी बात बहुत गौर से सुन रहे थे। मुझे बहुत अजीब लगा। सर, एक सेकंड। मैंने उससे जाके पूछा, ये आईपीएससी क्या है? इंडियन प्लम्बिंग स्किल काउंसिल। इंडियन प्लम्बिंग स्किल्स काउंसिल एनएसडीसी नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के अंतर्गत बनाई गई एक संस्था है, और एनएसडीसी सरकार और इंडस्ट्री एसोसिएशंस की साझेदारी में बनी एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप संस्था है। प्लम्बिंग के काम में शुरुआत करने वालों को आईपीएससी आधुनिक ट्रेनिंग देती है और इसका मूल्यांकन करके सर्टिफिकेट भी देती है। और अगर आप इस काम में पहले से ही अच्छे हैं तो आपकी स्किल का टेस्ट लेकर सर्टिफिकेट भी देती है। पहले सीखे हुए काम को मान्यता देने वाली इस प्रक्रिया को ये आरपीएल यानी रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग कहते हैं। मैंने तुरंत आईपीएससी की हेल्पलाइन पे फोन करके कोर्स के लिए दाखिला ले लिया। आईपीएससी मुझ जैसे कई प्लम्बर्स को खुद के हुनर पे भरोसा दिलाती है और अपनी नई पहचान बनाने का मौका भी देती है। ना सिर्फ काम बेहतर करने के नए तरीके सीखने को मिलते हैं, साथ ही सरकारी सर्टिफिकेट भी मिलता है। कोर्स पूरा होते ही सर्टिफिकेट के साथ ठीक वैसी शर्ट और आईपीएससी का आई कार्ड मिला जो उस प्लम्बर ने पहना था, जिसकी बात वो साहब बहुत गौर से सुन रहे थे। आज मुझे भी वो सम्मान मिलता है जिसके मैं लायक हूं। जहां भी काम करने जाता हूं, कोई मुझे मजदूर की तरह नहीं देखता। इस सर्टिफिकेट से मेरे हुनर को सम्मान भी मिला और मेरे काम को बेहतर दाम भी। अब मैं वो गंदे कपड़े पहने पाइप सुधारने वाला आदमी नहीं हूं। आईपीएससी ने मुझे मेरे हुनर को सही दाम और काम को समाज में इज्जत दिलाई। अब तो सर उठा के अपने स्कूटर पर काम पे जा सकता हूं और अपने साथी प्लम्बर्स को आईपीएससी जाकर ये कोर्स करने की सलाह देता हूं, क्योंकि आईपीएससी सिर्फ एक अनिल के लिए नहीं, न जाने कितने प्लम्बर्स को बेहतरीन जिंदगी जीने को तैयार करता है। मैं आर.के. सोमानी हूँ, इंडियन प्लम्बिंग स्किल्स काउंसिल चेयरमैन हूँ। ये काउंसिल सेटअप करी गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एनएसडीसी के बिहाफ पर, और हमारा मैंडेट है कि 2022 तक हम 12 लाख प्लम्बर्स ट्रेन और सर्टिफाई करें। इस विषय में हम लोग बहुत कुछ काम कर रहे हैं। पहला काम तो ये है कि जो ट्रेनिंग करना है हमको, वो 2 तरह से ट्रेनिंग हो सकती है। एक तो जो नए लड़के जो निकलते हैं स्कूल से न पास हो सके, उनके लिए हमारे अपॉर्चुनिटी है कि उनको हम ट्रेनिंग करके सर्टिफाई कर सकते हैं, और दूसरा नए सिरे से भी कर सकते हैं। और एक और उपाय है हमारे पास, वो ये है कि जो ऑलरेडी प्लम्बर्स हैं
जिनके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है, एग्ज़ाम लेंगे, सर्टिफाई करेंगे, उनको लेवल देंगे। हमारे यहाँ 1 से 10 लेवल हैं। जैसे जैसे उन्नति करेंगे लेवल बढ़ता जाएगा उनका, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ये सर्टिफिकेट जो मैं बात कर रहा हूँ इसके बहुत फ़ायदे हैं। एक तो हमारे देश में मान्यता होगी और दूसरी ये है कि आप अगर बाहर जाके काम करना चाहें विदेश में तो भी इसको रिकग्नाइज करते हैं। अपने बाहुबल के द्वारा, अपने उंगलियों के हुनर के द्वारा, अपने कौशल्य के द्वारा विश्व का हृदय जीत सके, ऐसे नौजवानों का सामर्थ्य हम तैयार करना चाहते हैं। देश को आज़ाद हुए 70 वर्ष पूरे हो गए। इस आज़ाद भारत में हमारी तरफ से, देश के प्रधानमंत्री की तरफ से और मैं राजीव प्रताप रूडी आप सब लोग को बहुत बहुत इस गौरवशाली पर्व पर बधाई देता हूँ। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने एक लक्ष्य स्थापित किया है कि 2022 तक देश के 40 करोड़ उन नौजवानों को, उन असंगठित क्षेत्र के लोगों को कौशल और कुशलता भरपूर दें, ताकि आप आने वाले दिनों में हमारी बेटियां, हमारे बच्चे देश की ताकत बन सके, अपने परिवार की ताकत बन सके, अपने समाज की ताकत बन सके और पूरी दुनिया में जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं, भारत दुनिया का कौशल केंद्र बनेगा। हम उस लक्ष्य की तरफ अग्रसर हों।